तो दोस्तों सबसे पहले आप ये साउंड इफेक्ट सुनिए। तो दोस्तों देखा आपने, आप भी अपने YouTube वीडियो के लिए ऐसा साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो, ठीक है, लेकिन आपको पता नहीं चला कि कहाँ से डाउनलोड करें, कैसे डाउनलोड करें और मोबाइल से कैसे डाउनलोड करें, ठीक है। तो इस वीडियो को पहले से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। मैं आपको सब कुछ मोबाइल से ही सिखाऊंगा कि आप अपने YouTube वीडियो के लिए ऐसा साउंड इफेक्ट और नो कॉपीराइट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन में जाता हूँ, वहाँ से आपको सब कुछ सिखाता हूँ कि आप भी अपने यूट्यूब वीडियो के लिए ऐसा साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, और कॉपीराइट भी नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आ गई हूँ मोबाइल की स्क्रीन में, ठीक है। अब यहाँ से हम डाउनलोड करना सीखेंगे कि कहाँ से फ़नी मीम्स डाउनलोड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपना जो क्रोम का ब्राउज़र होता है उसको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर आपको सर्च करना पड़ेगा कि फ़नी साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड, ऐसा करके आपको लिख देना है। देख सकते हो कि फ़नी साउंड इफेक्ट डाउनलोड, ऐसा लिख के आपको सिंपली सर्च कर देना है। तो आप जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ वेबसाइट आएगी, ठीक है। तो किस वेबसाइट से डाउनलोड करना है तो नो कॉपीराइट आएगी वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो कुछ वेबसाइट आएगी, तो देख सकते हो आप कि आपके सामने की मिक्सकिट, पिक्साबे और वीडियो व्यू ऐसा करके कुछ वेबसाइट आएगी, ठीक है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा कि पिक्साबे ये वेबसाइट है, यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे तो नो कॉपीराइट आएगा, ठीक है। फ्री फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड, ठीक है, ये वेबसाइट है। तो उसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। तो यहाँ से ही हम डाउनलोड करना सीखेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आप यहाँ से प्ले करके भी देख सकते हो कि कैसा साउंड इफेक्ट है, ठीक से। तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ढेर सारे आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हो, आपको प्ले करके भी देखना है तो यहाँ से आप ऐसे ये देख सकते हो कि ये बोया है, प्ले करके भी देख सकते हो। इसको डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊँ। सिर्फ एक क्लिक करेंगे तो आपका फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम यही डाउनलोड करते हैं कि ये बोया करके, तो उसके सामने आपको ये डाउनलोड का ऑप्शन दिखा मिलेगा, ठीक है। तो आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो कि डाउनलोड होना शुरू हो गया, ठीक है, एक क्लिक में। तो आप दूसरा करते हैं, ठीक है, दूसरा करके देखते हैं। तो दूसरा को डाउनलोड करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो कार्टून सब, ठीक है। तो इसको डाउनलोड करके देखते हो तो आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो सिंपली डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, देख सकते हो, सिर्फ एक क्लिक में, ठीक है। अब दूसरी वेबसाइट दिखाते कि वहाँ से आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो दूसरी वेबसाइट पे जाते हैं हम बैक करके। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि रॉयल्टी फ्री फनी साउंड इफेक्ट, ठीक है। तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। यहाँ से भी आप डाउनलोड करेंगे तो नो कॉपीराइट आएगा, ठीक है, कॉपीराइट नहीं आएगा। तो यहाँ से भी आप एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो। तो उसको ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो कि आपके सामने यहाँ पर आप सर्च करके भी अपने को जो पसंद है वो लिख के भी सर्च करके भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो कार्टून ऐसा करके आपके ढेर सारे आ गए के साउंड इफेक्ट, ठीक है। अब मान लीजिए कि हमें एक डाउनलोड करना है तो इसको डाउनलोड यहाँ पर प्ले करके भी देख सकते हो। और डाउनलोड करने के लिए मैं आपको सिखाऊँ कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा कि डाउनलोड, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है। यहाँ पर प्ले करके देख सकते हो, इसका ड्यूरेशन 8 सेकंड है, वो सब का आप यहाँ से देख सकते हो। तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा फ्री डाउनलोड, तो सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, MP3 और वेव। तो हमें MP3 में डाउनलोड करना है, ठीक है। तो सिंपली MP3 में ऊपर क्लिक कर देना है। तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इनपुट है, तो उसको कट कर देना है, ठीक है। तो फिर से यहाँ पर जाना है और फ्री डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके MP3 में कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने तो आप देख सकते हो कि डाउनलोड होना शुरू हो गया और डाउनलोड भी हो गया, ठीक है। तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, कॉपीराइट भी नहीं आएगा। तो दो वेबसाइट हो गए जिसके वजह से आपको अपने YouTube वीडियो के लेके साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ इस मोबाइल से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों देखा आपने, आप भी अपने YouTube वीडियो के यहाँ से फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।
कि ऐसे वीडियो आपको इस चैनल पर ज़रूर मिलते रहेंगे, ठीक है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, बाय बाय। Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations.